आज सुबह सुबह खुद को शीशे में देखकर मैं चल दिया बजिस के पास। और डाइट तो इन्हें मैंने पहले ही डाल दी थी, जिसे ये खुद भी खा रहे हैं और अपने बच्चों को भी खिला रहे हैं। फिर मैं सीधा छत पर आ गया ये पत्ती और झाड़ू लेने, क्योंकि आज हम बजिस की कॉलोनी साफ करेंगे। कॉलोनी के अंदर आकर पहले तो मैंने ये सारा सामान बाहर निकाला और फिर लग गया सफाई करने। इसे तो मैंने इकट्ठा कर लिया, पर इसे उठाने के लिए मैं कुछ लेके ही नहीं आया। तो फटाफट से मैं इसे ले आया और चुटकी बजाते ही सारा गंद इसमें उठा दिया। देखा मेरा जादू। फिर फटाफट से मैंने ये सारा कचरा बाहर फेंक दिया और अब बारी थी इस ट्रे की। फिर मैंने यहाँ से भी कचरा उठाना शुरू कर दिया। काम करते करते मुझे काफी गर्मी लगने लगी, तो मैंने अपनी टोपी और हुडी भी उतार दी। फिर मैंने इस केज को वापस से इसकी जगह पर रख दिया और प्रोग्रेस चेक करने लगा। और इस वाली फीमेल ने भी 3 बच्चे निकाल दिए हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।